है अल्लाह के बंदो, जब तक ये जिंदगी बाकी है आओ अल्लाह की तरफ। तौबा का दर खुला है, मौका अब भी है, अल्लाह की रहमत पुकार रही है। आ जाओ अल्लाह रसूल के दर पे, आ जाओ अल्लाह रसूल के चौखट पे। अल्लाह की नाफरमानी करने वालों, मौत को छोड़कर, मौत को भूल भूल कर अपने दुकानों को सब कुछ समझने वालों, एक दिन आने वाला है तेरी दुकान के सामने से तेरा जनाजा उठाया जाएगा। एक दिन आने वाला है तेरे घर से तुझे बेघर किया जाने वाला है। मेरे भाइयों, इस चीज को याद रखो। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, कफा बिल मौत वाइदा, मौत से बेहतरीन मैसेंजर कोई नहीं।